बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी भी किस्म के बच्चे अगर बीमार हों तो उनका सबसे पहला जो इलाज है घरेलू नुस्खा, उसमें आप लहसुन ले लें। इस लहसुन में आप डाल लें जी गुड़ और इसको पीस लें। ये इस तरह सा शीरा सा बन जाएगा। अब इसमें आप हल्दी डाल लें। अब ये तीन चीज़ें हैं जी, लहसुन, हल्दी और गुड़। थोड़ा सा इसमें आटा डाल लें।